ये है जेब्रोनिक्स जेब K35 कीबोर्ड एंड ये मैंने परचेस किया है 399 रुपीज़ में। एंड ऐसी कुछ पैकेजिंग में आता है ये कीबोर्ड विथ ऋतिक रोशन। तो ऐसी कुछ पैकेजिंग है कीबोर्ड की एंड स्लिम डिज़ाइन है, रूपी की है एंड 1.2 मीटर केबल की लेंथ है। एंड यहाँ पे सारी डिटेल्स वगैरह आप देख सकते हो एंड इसमें 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है। तो इसे अभी अनबॉक्स करते हैं एंड ये जेब्रोनिक्स का इंस्ट्रक्शन टेम्पलेट है, आप पॉज करके देख सकते हो। तो ये रहा जेब K35 कीबोर्ड एंड ये ब्लैक कलर में है एंड टॉप सरफेस मैट फिनिश में है। एंड प्लास्टिक की क्वालिटी इतनी कुछ खास नहीं है फ्रेम की, लेकिन कीज़ की क्वालिटी अच्छी है कंपेयर टू फ्रेम की क्वालिटी। एंड प्राइस को कंसीडर करते हुए ठीक ठाक ही है, क्योंकि काफ़ी चीप प्राइस में आता है कीबोर्ड, तो ठीक ठाक ही है प्लास्टिक की क्वालिटी। कीबोर्ड का लुक्स एंड डिज़ाइन आप देख सकते हो, मैं आपको 360 डिग्री घुमा के दिखा देता हूँ। कीबोर्ड स्लिम है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं है एंड फुल साइज़ कीबोर्ड होने की वजह से आपको यहाँ पे नंबर पैड देखने को मिल जाता है 1 2 3 4 5 6 एंड यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर है जो कि ग्रीन कलर में है, आप देख सकते हो। ये नम लॉक के लिए है, ये कैप्स लॉक के लिए है एंड ये डाउनलोड के लिए है। एंड इसमें मल्टीमीडिया की का सपोर्ट नहीं है एंड यहाँ पे रूपी का सिंबल मिल जाता है इसमें। एंड बैक साइड में एडजस्टेबल लेग्स दिए हैं जिसे आप ओपन क्लोज कर सकते हैं जैसा आपको कंफर्टेबल लगे। एंड यहाँ पे ये ऐसा कुछ दिया है, पता नहीं ये किसके लिए है, ऐसा होल दिया है इसमें। एंड 2 रबर ग्रिप दिए हैं, टेबल की सरफेस पे अच्छी ग्रिप मिले उसकी वजह से। यहाँ पे ऐसे होल्स दिए हैं ताकि थोड़ा बहुत लिक्विड गिरे तो यहाँ से निकल जाए। कीबोर्ड में प्लास्टिक की स्ट्रेंथ आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, फ्लैक्स हो रहा है, आप देख सकते हो ऐसा कुछ। एंड बैंड नहीं हो रहा है, सिर्फ फ्लैक्स ही होता है। तो इतना तो चलता है, आपको टाइप ही करना है, ऐसे हर रोज़ तो आपको ये ऐसे नहीं करना है। कीबोर्ड की साइज़ आप देख सकते हो, ये 16.5 इंच वाइड है एंड वर्टिकली है 5.5 इंच। एंड यूएसबी की क्वालिटी ऐसी कुछ है एंड केबल ऐसा नॉर्मल ही पीवीसी केबल है। केबल की लेंथ एग्जैक्टली 1.1 मीटर है। कीबोर्ड का वेट विथ वायर होता है 354 ग्राम। कीबोर्ड को अभी पीसी के साथ कनेक्ट करते हैं एंड आप देख सकते हो ये कनेक्ट हो चुका है। ये नम लॉक का एलईडी इंडिकेटर है एंड ये कैप्स लॉक के लिए यहाँ पे है। तो ऐसा कुछ है एंड इसमें मल्टीमीडिया की का सपोर्ट नहीं मिलता है, तो आप वॉल्यूम वगैरह कंट्रोल नहीं कर पाओगे। अभी कीबोर्ड में आपको कुछ टाइप करके दिखाता हूँ। तो टाइपिंग का एक्सपीरियंस बस ठीक ठाक ही है कि मुझे थोड़े से जाम लगे, पता नहीं क्यों, थोड़े से ही जाम है, बाकी नॉर्मल टाइपिंग के लिए ठीक ठाक ही है। प्राइस को कंसीडर करते हुए सिर्फ 399 रुपीज़ में है, तो ठीक ठाक ही है। कीबोर्ड में एंटी घोस्टिंग टेस्ट करते हैं, ऑब्वियसली इसमें नहीं करेगा, फिर भी एक बार टेस्ट कर लेते हैं। दोनों शिफ्ट को दबाते हैं एंड मेरा नाम लिखते हैं अंकित पटेल। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मेरा नाम प्रिंट नहीं हो रहा है, तो ये एंटी घोस्टिंग को सपोर्ट नहीं करता है। कीबोर्ड में एक साथ हम मैक्सिमम कितनी की को प्रेस कर पाते हैं वो देखते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं एक साथ 2 हो रही हैं, एक साथ 3 हो रही हैं, एक साथ 4 हो रही हैं, तो एक साथ 5 नहीं हो पाती हैं, एक साथ 4 ही हम मैक्सिमम इसमें की को प्रेस कर पाते हैं। कीबोर्ड में टाइपिंग करते वक्त ऐसी कुछ साउंड आती है। तो आप सुन सकते हैं इसमें थोड़ा सा घिसने का जैसा साउंड आता है, इसकी वजह से ये मुझे थोड़ा सा जाम लगता है। आप सुन सकते हैं नॉर्मली कीबोर्ड से काफ़ी डिफरेंट है, ऐसा घिसने जैसा आवाज़ आता है। बेसिक टाइपिंग टेस्ट।
तो 399 रुपीज़ में बस ठीक ठाक ही है नॉर्मल यूज़ के लिए। एंड इसकी प्राइस एक्चुअली में 300 होनी चाहिए थी, इसकी प्राइस मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लगी। एंड इसमें आपको ये रुपये का सिंबल भी देखने को मिल जाता है, तो ऐसा कुछ है। एंड अगर आप मल्टीमीडिया की का ज़्यादा यूज़ करते हो तो आपको एक कीबोर्ड इग्नोर करना चाहिए। आप वो ले सकते हो जेब्रोनिक्स का जेब KM2100, उसमें मल्टीमीडिया की का सपोर्ट मिलता है। 300 रुपीज़ में आपको मिलता है तो आप परचेस कर सकते हो। बाकी 399 थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। तो कीबोर्ड के बारे में ऑलमोस्ट मैंने सब कुछ बता दिया है। तो आपका कोई क्वेश्चन हो इस कीबोर्ड के बारे में तो आप मुझे पूछ सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।